જેમાં આપણે પ્રશ્નના જવાબ આપવાના છે ઋષિઓને બાળક કા નામ સર્વ દમન કયો રખા તો ઋષિઓને બાળક કા નામ સર્વ રખા કયો બાળક વન કે પશુ કે બચ્ચો કે સાથ નિર્ભીક હોય ખેલતા હતા બાળક के इसी साहसी और निडर स्वभाव के कारण ऋषियों ने उसका नाम सर्वदमन रखा था दुष्यंत बालक के प्रति आकृष्ट क्यों हो रहे थे तो जवाब बालक का शरीर स्वस्थ था वह दिखने में भी सुंदर था बालक में साहस और निडरता थी बालक के इन्हीं गुणों और विशेषताओं के कारण दुष्यंत का मन बालक के प्रति आकृष्ट हो रहा था दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की कौन सी दो रीतिया बताई तो दुष्यंत ने पूर्ववंशीय जीवन की यह दो रीतियाँ बताई पूर्ववंशी युवा अवस्था में महलों में रहकर पृथ्वी की रक्षा और पालन करते हैं वृद्धावस्था आने पर वन में जिनेंद्रिय तपस्वियों के आश्रम में वृक्षों के नीचे कुटी बनाकर रहते हैं त्यार पी बीजो है नीचे दिए गए चित्रों के आधार पर कहानी तो एक लाकड़ा काप्पा वाला व्यक्ति सरस मजा सुंदर कहानी है कहानी तेरे अँ लखवानी से तो आप लखेलू है कि एक गांव में एक लकड़हारा रहता था लकड़हारा रोज जंगल में जाकर लकड़ियाँ काटता और उन लकड़ियों को बेचने में बाजार में बेचता था लकड़हारे का घर इन्हीं पैसों से चलता था एक दिन लकड़हारा नदी के पास एक पेड़ पर चढ़कर उस पेड़ की डाल को काट रहा था लकड़हारे के हाथ में अचानक आज से अचानक उसकी कुल्हाड़ी छूट गई और वह नीचे नदी में गिर गई लकड़हारा पेड़ से नीचे उतर कर देखता है पर नदी में कहीं उसे अपनी कुल्हाड़ी नहीं दिखाई देती लकड़हारा बहुत दुखी हो जाता है क्योंकि वह जानता था कि कुल्हाड़ी के बिना वह लकड़ी नहीं काट सकता और यदि वह लकड़ी नहीं काटेगा तो उसका परिवार का निर्वाह नहीं हो सकेगा इसी विचार में लकड़हारा रोने लगा और भगवान से प्रार्थना करने लगा कि वे उसकी मदद करें लकड़हारे की पुकार सुनकर अचानक वहां एक व्यक्ति प्रकट हो गया उसने लकड़हारे से कहा कि तुम चिंता मत करो मैं तुम्हारी कुल्हाड़ी खोज दूंगा ऐसा वो नदी में गया और कुछ देर बाद वह सोने की कुल्हाड़ी लेकर आया और लकड़हारे को पूछा पूछने लगा कि क्या यह तुम्हारी है तो लकड़हारा बहुत ईमानदार था उसने तुरंत उत्तर दे दिया नहीं ये मेरी नहीं है लकड़हारा बहुत ईमानदार था इसीलिए उसने मना कर दिया वह व्यक्ति फिर से नदी के जल में गया और इस बार वह एक चांदी की कुल्हाड़ी लेकर आया पर लकड़हारे ने उसे भी मना कर दिया अंत में उस व्यक्ति ने नदी में जाकर लोहे की कुल्हाड़ी निकाली तब लकड़हारे ने प्रसन्न होकर कहा कि हाँ यह मेरी कुल्हाड़ी है लकड़हारे की ईमानदारी से प्रसन्न होकर उस व्यक्ति ने सोने तथा चांदी की कुल्हाड़ी उसे इनाम में दे दी તો મિત્રો આ હતું સુંદર મજાનું નાનકડું એવું સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત